वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज जो ना सुन रहे हैं आपको, आज मौसम है ना बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो चुका है। देख सकते हैं आप इतने सारे बादल, देन उस साइड खिली है धूप और इस साइड आप बादल देख सकते हो। इतना भयानक मौसम होने लगा है ना, बहुत ही ज़्यादा। देख सकते हैं आप इस साइड तो बहुत ही ज़्यादा, बट इस साइड मौसम ठीक है। देन धूप खिली हुई है। देन वो है गिरी गंगा यानी गिरी नदी, उस साइड भी मौसम बहुत ही ज़्यादा ख़राब हुआ पड़ा है और मेरे ख्याल से आज बहुत ही तेज़ बारिश होने वाली है रात को। तो ये हमारा काऊ शेड है जो आपको नीचे ये दिख रहा है, छप्पर वाला, छप्पर बोलते हैं हमारे इसको। ये काऊ शेड है और शेड भी आपको दिख रहा है, ये वाला भी काऊ शेड है। आप कंपैरिजन कर सकते हैं उस साइड के मौसम से और इस साइड के मौसम से। बहुत ही ज़मीन आसमान का फ़र्क पड़ चुका है, क्योंकि इस साइड का जो मौसम है ना बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो चुका है। देन इस साइड के मौसम आप देख सकते हैं बिल्कुल क्लीन है, नीचे का तो बिल्कुल ही क्लीन है। यहाँ पे थोड़े बहुत बादल है, देन धूप खिली हुई पड़ी है। गाइस अभी बारिश हो चुकी है शुरू, सुन सकते हैं आप। लेकिन उस साइड का मौसम अभी भी बिल्कुल ठीक है, बट यहाँ पे बारिश स्टार्ट हो चुकी है। तो ये देखिए बूंदाबांदी हो चुकी है एंड बारिश स्टार्ट हो चुकी है हमारे यहाँ, सुन सकते हैं आप लोग। हम ले रहे हैं यहाँ पे खिड़की में बैठ के देख सकते हैं आप। वहाँ पे तो धूप खिली हुई है बीच में, सियारे ब्याह होना रहा है। वहाँ पे पीछे धूप और बारिश एक साथ हो रही है, तो हमारे यहाँ बोलते हैं कि सियाल होते हैं ना, सियाल, उसकी शादी हो रही है इस टाइम पे, हमारे यहाँ कहते हैं ऐसा। तो चलिए गाइस इस ब्लॉग को यहीं पे एंड करते हैं। कैसे लगी आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर एंड कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।